Okay, so let us start with next topic. And if you remember, हमने कल last session में Eugen's wave theory of light in detail देखा, उसके assumptions, उसके success, उसके failure. Then we saw in detail that light ultimately is nothing but electromagnetic wave, and we saw properties of electromagnetic waves, including electromagnetic spectrum. Then we roughly introduced primary and secondary sources of light. Primary and secondary sources of light. So the sources of light here, they can be divided into two categories: primary sources and secondary sources. आपको पता है जो सोर्स खुद का लाइट इमिट करेगा और सोर्स विच प्रोड्यूसेस इट्स ओन लाइट इज नोन एज प्राइमरी सोर्स. So a source which generates its own light is known as primary source. Is known as primary source. आपको पता है any primary source generate light due to three different reasons. So a primary source can generate light. A primary source generates light due to, if you remember, there are three different processes by which you can have generation of light. Number one, due to high temperature, generates light due to high temperature. और मैंने आपको इसका एग्जाम्पल भी बताया था, एग्जाम्पल सन या फिर टंगस्टन बल्ब. नंबर टू, केमिकल रिएक्शन और न्यूक्लियर रिएक्शन. केमिकल और न्यूक्लियर रिएक्शन. एंड इफ यू रिमेम्बर, इसका एग्जाम्पल मैंने आपको बताया था फायर क्रैकर. एग्जाम्पल फायर क्रैकर्स. नंबर थ्री, ड्यू टू पैसेज ऑफ इलेक्ट्रिक करंट. जब आप इलेक्ट्रिक करंट पास करोगे उसमें से, देन इट जनरेट्स लाइट. पैसेज ऑफ इलेक्ट्रिक करंट, मैंने इसका एग्जाम्पल बताया था आपको ट्यूबलाइट्स. एलईडी ट्यूबलाइट्स नहीं, जो नॉर्मल इनर्ट गैस जिस ट्यूबलाइट में होता है, दोस ट्यूबलाइट्स, राइट. देन यू शुड नो व्हाट आर सेकेंडरी सोर्सेस ऑफ लाइट. सो सेकेंडरी सोर्स ऑफ लाइट इज अ सोर्स विच डज नॉट प्रोड्यूस इट्स ओन लाइट, बट इट रिसीव्स लाइट फ्रॉम सम अदर सोर्स, प्राइमरी सोर्स, एंड इट basically reflects or scatters the light. So a secondary source, a source of light which does not produce its own light, but it receives light from some other source, from some primary source, but receives light from primary source and reflects or scatters it. Reflects or scatters. For example, आपको पता होना चाहिए प्लैनेट्स, जितने भी प्लैनेट्स आप नाइट स्काई में देख सकते हो, इट इज बिकॉज आर रिफ्लेक्टिंग लाइट फ्रॉम द सन. सो लाइट फ्रॉम द सन गोज टू द प्लैनेट एंड इट गेट्स रिफ्लेक्टेड बैक. इनफैक्ट हमारे सोलर सिस्टम में सबसे ब्राइटेस्ट जो चीज आपको दिखती है सन के बाद, दैट इज, नहीं ऑफकोर्स मून, मतलब ठीक है मैं प्लैनेट की बात कर रहा हूँ, जिसको आप आई थिंक यू कॉल इट एज ध्रुव तारा. That is not a star.
that is planet. Which planet? Which planet is that? Venus, right? So planet, moon, etc., etc. So you have different sources, secondary sources of light. तो इतना आपको पता होना चाहिए which are primary sources and which are secondary sources. So easy है. Well, no one is going to ask you write a note on primary and secondary sources, but you should know. Or this is not difficult really. Easy है. A source which produces its own light is called as primary source. There are three reasons. Number one, high temperature. Number two, chemical or nuclear reaction. Number three, passage of electric current. Secondary sources do not produce their own light, but they reflect on scattered light received from primary sources. Example, planets, moon, etc., etc. Good. Then, now we have to start with a new topic, and which is very important topic, wavefront. ये जो term है ये आप पहली बार ही सुन रहे होंगे wavefront. Have you heard of this term earlier? No. Good. So we will see in detail what is a wavefront. थोड़ा सा इसको समझने के लिए you have to pay complete attention here. Let us say हमारे पास एक point source है. And by the way, इस term को समझने के लिए आपको सबसे पहले पता होना चाहिए what is locus. How do you define locus? Group of points, set of points. What is locus? Mathematics में हुआ होगा. What is locus? What is locus? Set of all the points which satisfy a given geometrical condition. Locus मतलब it is set of all the points which satisfy a given geometrical condition. For example, circle is nothing but locus. क्यों? क्योंकि circle पे कोई भी point मैंने लिया. If I take a point over here, or if I take a point over here, if I take a point over here, मैंने इस circle पे कोई भी point लिया तो all this point will satisfy a given geometrical condition. कौन सा? X square plus y square equal to r square. So you should know what is equation of circle. Equation of circle पता होना चाहिए, equation of ellipse पता होना चाहिए, equation of parabola पता होना चाहिए, equation of hyperbola पता होना चाहिए. At this stage you should know all this. So first of all, सबसे easy यही है. How do you know? How do you know what is equation of circle? Easy. अगर मैं यहाँ पे एक point लेता हूँ P x comma y, ये origin है जिससे coordinates है 0, 0. And you know center से लेके तो circumference तक के distance को आप बोलते हो r. Do you know what is distance formula? What is distance formula? Under root of x2 minus x1 square plus y2 minus y1 square. तो मुझे अगर distance निकालना है OP, which is nothing but radius r. x2 is x. x1 is 0. y2 is y and y1 is 0. तो स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड्स आर स्क्वायर इक्वल टू एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर. ये आ गया आपका इक्वेशन ऑफ सर्कल. एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इक्वल टू आर स्क्वायर. तो दिस इज हाउ यू डिराइव इक्वेशन ऑफ अ सर्कल. वेल, इंपॉर्टेंट फॉर अस इन फिजिक्स इज, सॉरी मैं समटाइम्स आई गो इनटू टोटली मैथमेटिकल मोड. ऐसा है कि आप इस सर्कल पे कोई भी पॉइंट ले लो, टेक एनी पॉइंट ऑन द सर्कमफेरेंस ऑफ सर्कल, हर एक पॉइंट ये कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा ही. इसका मतलब सर्कल के सर्कमफेरेंस पे जितने भी पॉइंट्स है, ऑल द पॉइंट्स दे सेटिस्फाई अ गिवन ज्योमेट्रिकल कंडीशन, दैट इज एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इक्वल टू आर स्क्वायर. तो ये जो सारे के सारे पॉइंट्स का सेट है, दैट इज कॉल्ड एज लोकस. So set of all the points which satisfy a given geometrical condition is called as locus. Again, another example if you want to take, you should know ellipse. Ellipse mein you have two axes, one is semi-major axis, one is semi-minor axis. So what you have is this, something like this. Aapke paas ellipse more or less ऐसा होता है, more or less, right? यहाँ पे ये है सेमी मेजर एक्सिस ए, सेमी माइनर एक्सिस बी. एनी पॉइंट ऑन दिस एलिप्स सेटिस्फाइज एक्स स्क्वायर बाय ए स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर बाय बी स्क्वायर इक्वल टू 1, राइट?
तो याद रखना, टेक एनी पॉइंट एंड इट विल सेटिस्फाई दिस कंडीशन ऑन द एलिप्स. सो इन शॉर्ट, लोकस इज सेट ऑफ ऑल द पॉइंट्स विच सेटिस्फाई अ गिवन ज्योमेट्रिकल कंडीशन. अब हमारे केस में ये लोकस की कहां जरूरत पड़ गई, क्योंकि हमको एक नया टॉपिक सीखना है, दैट इज वेव फ्रंट. तो बेसिकली इमेजिन हमारे पास एक पॉइंट सोर्स है. मैं सिंपल से स्टार्ट करता हूँ पॉइंट सोर्स, देन वी विल गो एंड सी सोर्सेस लाइक ट्यूबलाइट. ओके, एक पॉइंट सोर्स है, इट इज इमिटिंग लाइट. अब जब ये वेव्स इमिट करेगा, इट इज इमिटिंग वेव्स, तो ये हर एक डायरेक्शन में वेव इमिट करेगा. इट विल इमिट लाइट इन ऑल पॉसिबल डायरेक्शंस. कभी से देखा है कि सन एक ही डायरेक्शन में लाइट इमिट कर रहा है? नो, इट विल ऑलवेज इमिट लाइट इन ऑल द पॉसिबल डायरेक्शन. मतलब द वेव्स विल गो इन ऑल डायरेक्शंस. जस्ट अ मिनट. ओके, सो द वेव्स फ्रॉम दिस सोर्स विल गो इन ऑल पॉसिबल डायरेक्शन, हर एक डायरेक्शन में जाएगा. तो व्हेन यू कनेक्ट ऑल द पॉइंट्स which satisfy a given geometrical condition. What I mean by that, जब आप सारे के सारे ऐसे points को connect करते हो जो एक given geometrical condition satisfy करता है. मतलब क्या? मतलब अगर for example मैंने ये point ले लिया, this is crest. कौन सा number का crest? Second, one and two. यहाँ पे भी ये है second, यहाँ पे भी ये है second, यहाँ पे भी if you see this is second, if you see here this is सेकेंड. थोड़ा उल्टा हो गया वेव, डजंट मैटर. तो जब आप ऐसे सारे के सारे पॉइंट्स को कनेक्ट करते हो, थोड़ा सा डायग्राम गलत हो गया, डजंट मैटर. ये पॉइंट सोर्स था, यहाँ पे हर एक डायरेक्शन में द सोर्स इज इमिटिंग वेव, एंड व्हेन यू कनेक्ट ऑल द पॉइंट्स विच आर इन सेम फेस, इफ यू कनेक्ट ऑल द पॉइंट्स विच आर इन सेम फेस, एक वेव का क्रेस्ट लिया, दूसरे का ट्रफ लिया, नहीं चलेगा. अगर एक वेव का आप क्रेस्ट ले रहे हो दूसरे नंबर का, तो बाकी सारे वेव्स का भी दूसरे नंबर का क्रेस्ट लो और उसको कनेक्ट करो, ज्वाइन करो. क्या मिलेगा आपको? सर्कल नहीं, स्पीयर. बिकॉज आई टोल्ड यू सोर्स इमिट्स वेव्स इन ऑल डायरेक्शन. आप इसको टू डायमेंशन पे देख रहे हो, दैट इज व्हाई यू सी इट एज अ सर्कल, बट इन रियलिटी इट विल बी अ स्पीयर. तो ये जो स्पीयर बना, ये क्या है? इट इज सेट ऑफ ऑल द पॉइंट्स व्हिच आर इन सेम फेस. मतलब इट इज नथिंग बट लोकस. तो इस लोकस को आप बोलते हो वेव फ्रंट. सो वेव फ्रंट इज नथिंग बट लोकस ऑफ ऑल द पॉइंट्स, all the points of all the waves which are in phase, right? And that locus is called as wavefront. वापस एक बार you need to imagine, क्योंकि यहाँ पे it is purely theory. हमारे पास एक source of light था, इस source of light से waves emit हो रहे हैं all directions में. So this source of light is emitting waves in all direction. अगर मैं जितने भी सारे के सारे पॉइंट जो सेम फेज में है उसको कनेक्ट करता हूं, तो मुझे एक ज्योमेट्रिकल स्ट्रक्चर मिलता है. और ये ज्योमेट्रिकल स्ट्रक्चर ऐसा स्ट्रक्चर है जहां पे यू हैव ऑल द पॉइंट सेटिस्फाइंग अ गिवन ज्योमेट्रिकल कंडीशन, विच इज ऑल दिस पॉइंट्स आर इन सेम फेज. इस पॉइंट का फेज अगर 2π है, तो इसका भी 2π है, इसका भी 2π है, इसका भी 2π है. एक का पाई है तो बाकी सबका पाई है, एक का पाई बाय टू है तो बाकी सबका फेज भी पाई बाय टू है. तो दिस बिकम्स लोकस सेट ऑफ ऑल द पॉइंट्स सेटिस्फाइंग अ गिवन ज्योमेट्रिकल कंडीशन, एंड दिस लोकस इज कॉल्ड एज वेव फ्रंट, राइट. अब ये एक वेव फ्रंट हो गया विच इज स्फेरिकल. क्यों स्फेरिकल? क्योंकि स्पीयर दिखता है, इसके लिए स्फेरिकल. तो पॉइंट इज कि अगर आपके पास एक पॉइंट सोर्स है, जस्ट लाइक सन. सन तो पॉइंट सोर्स नहीं है ना? Sun acts as a point source if it is at a very large distance, right? तो अगर आपके पास एक point source है, तो wave front का shape क्या बनेगा? Spherical. तो इसको बोलते हैं spherical wave front, right? अगर मेरे पास tube light जैसा कोई source है, if I have a source like tube light या फिर slit, you know what is slit? Slit पता है? Slit.
नहीं, हमने एक सोर्स ले लिया, एक पॉइंट सोर्स ले लिया, और हमारे पास यहाँ पे एक, आप बोल सकते हो ऑब्स्टैकल है, यू हैव अ ऑब्स्टैकल, देन इस ऑब्स्टैकल में आपने एक छोटा सा ओपनिंग बना दिया, विंडो, विंडो बना दिया, तो इट विल एक्ट लाइक अ ट्यूबलाइट. तो व्हेन यू हैव अ सोर्स इन द फॉर्म ऑफ ट्यूबलाइट और स्लिट, स्लिट मतलब स्मॉल ओपनिंग, देन इन दिस केस क्या होगा, इमेजिन आप बेसिकली ट्यूबलाइट, आपको पता है इट इमिट्स लाइट इन दिस डायरेक्शन, तो इट विल कीप इमिटिंग लाइट इन टू डायरेक्शंस ऐसा, एंड देन ऑफकोर्स यहां पे, एंड देन ऑफकोर्स यहां पे भी, तो ट्यूबलाइट विल इमिट लाइट इन टू डायरेक्शंस, मतलब मैं टू बोल रहा हूं बट इज एक्चुअली सिलेंड्रिकल, है ना, ऑल पॉसिबल डायरेक्शन नहीं बोल सकते आप. इन केस ऑफ पॉइंट सोर्स इट इमिट्स लाइट इन ऑल पॉसिबल डायरेक्शन, पर यहां पे इट इज नॉट ऑल पॉसिबल डायरेक्शन क्योंकि ऊपर मोर और लेस लाइट आता नहीं है. देन अगर मैं सेम फेस के पॉइंट को कनेक्ट करता हूं, इफ आई कनेक्ट ऑल द पॉइंट्स इन सेम फेस, व्हाट हैपेंस इज, व्हाट इज दिस स्ट्रक्चर, सिलेंडर. तो इसको, ये जो वेव फ्रंट बनेगा इसको बोलोगे आप सिलेंड्रिकल वेव फ्रंट. तो पॉइंट नंबर वन इज दैट अगर आपके पास एक पॉइंट सोर्स है तो वेव फ्रंट सो ऑब्टेंड इज नथिंग बट स्फेरिकल. इफ यू हैव एक्सटेंडेड सोर्स लाइक अ ट्यूबलाइट और अ स्लिट, द वेव फ्रंट सो ऑब्टेंड इज नथिंग बट सिलेंड्रिकल, सिलेंड्रिकल. नाउ यू शुड नो वन मोर थिंग एंड दैट इज एग्जाम्पल. वॉट इफ हमारे पास एक पॉइंट सोर्स है लेकिन बहुत दूर है, एक पॉइंट सोर्स है लेकिन बहुत दूर है, समथिंग लाइक दिस, यू विल गेट स्फेरिकल वेवफ्रंट मिलेगा बट सोर्स बहुत दूर था. वॉट इज अ वेरी स्मॉल पार्ट ऑफ अ सर्कल, हमारे पास अगर सर्कल है और उसका बहुत छोटा पार्ट है तो इट इज, हाँ, आर्क, बट दिस आर्क इज लाइक अ स्ट्रेट लाइन. सो वेरी स्मॉल पार्ट ऑफ अ सर्कल इज अ स्ट्रेट लाइन, वेरी स्मॉल पार्ट ऑफ अ स्फीयर इज, ये तो सर्कल है ना, टू डायमेंशन, हमारा वेव फ्रंट सर्कल था क्या, नहीं, क्या था, स्फेरिकल, स्फेरिकल इज थ्री डायमेंशनल ऑब्जेक्ट. व्हाट आई एम सेइंग इज, मैं आपसे ये पूछ रहा हूं कि अगर हमारे पास एक बहुत बड़ा स्फीयर है, उस बहुत बड़े स्फीयर का एक छोटा सा पार्ट अगर मैं लेता हूं तो वो छोटा सा पार्ट क्या होगा, अरे बहुत बड़े स्फीयर का छोटा सा पार्ट क्या होता है, बहुत बड़े सर्कल का एक छोटा सा पार्ट स्ट्रेट लाइन, मतलब वन डायमेंशन. तो एक बहुत बड़े स्फीयर का छोटा सा पार्ट क्या होगा, वट विल बी दिस स्मॉल पार्ट कॉल्ड एज, वॉट इज दिस स्ट्रक्चर कॉल्ड एज, एरिया, ठीक है एरिया, बट एरिया इज नथिंग बट प्लेन. एरिया ये टू डायमेंशनल होता है कि नहीं, टू डायमेंशनल मतलब प्लेन बोलते हैं कि नहीं, दिस बोर्ड, इसको आप बोलोगे कि नहीं प्लेन है, ये स्ट्रेट लाइन है क्या, नहीं. तो जब टू डायमेंशन हो तो क्या बोलते हो, प्लेन. तो जब आपका जो सोर्स ऑफ लाइट वो बहुत दूर हो, एक्सट्रीमली एट लार्ज डिस्टेंसेस, तो जो भी वेव फ्रंट आपको मिलेगा उसको आप बोलोगे प्लेन वेव फ्रंट. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. यू सी, जब पॉइंट सोर्स आपके पास, पॉइंट सोर्स है, इट प्रोड्यूसेस स्फेरिकल वेव फ्रंट. जब आपके पास सोर्स लाइक अ ट्यूबलाइट या फिर स्लिट स्मॉल विंडो है तो इट प्रोड्यूसेस सिलेंड्रिकल वेव फ्रंट. जब ये पॉइंट सोर्स या फिर ये ट्यूबलाइट बहुत दूर है, इनफिनाइट डिस्टेंस पे, जैसे स्टार, दे आर एट वेरी लार्ज डिस्टेंस फ्रॉम अर्थ, तो
चाहे वो वेव फ्रंट स्फेरिकल हो चाहे वो वेव फ्रंट सिलेंड्रिकल हो, उसका एक छोटा सा पार्ट हम तक पहुंच रहा है और छोटा सा पार्ट क्या होगा, प्लेन। तो प्लेन वेव फ्रंट, इट विल लुक समथिंग लाइक दिस, वो आपको ऐसा दिखेगा, प्लेन, दिस इज प्लेन, राइट। तो एक बहुत बड़े स्पीयर का एक छोटा सा पार्ट आप तक पहुंचेगा, मतलब इट विल बिकम अ प्लेन वेव फ्रंट। मैं डिफरेंस बताता हूं अब, देखो बेसिक डिफरेंस, बेसिक डिफरेंस इज अगर आप पॉइंट सोर्स ले रहे हो तो यू शुड नो पॉइंट सोर्स में से द रेज आर डाइवर्जिंग, यहां से रे हर एक डायरेक्शन में जा रहा है। तो व्हेन द रेज डाइवर्ज इन ऑल पॉसिबल डायरेक्शन कौन सा वेव फ्रंट बनता है? आई हैव लिटिल बिट ऑफ प्रॉब्लम विथ हियरिंग, आई डोंट हियर, कौन सा बनता है? स्फेरिकल, वेरी गुड। सो व्हेन यू हैव अ सोर्स लाइक अ पॉइंट विच इज अ डाइवर्जिंग सोर्स, तो द वेव फ्रंट सो ऑब्टेंड इज स्फेरिकल वेव फ्रंट, करेक्ट, डाइवर्जिंग। ये भी डाइवर्जिंग है क्योंकि यहां पे एक पॉइंट से रेस दूर जा रहे हैं, तो डाइवर्जिंग, राइट। अब अगर आपको ऑप्टिक्स अच्छे से याद है, इफ यू रिमेंबर व्हाट इज बेसिक्स ऑफ ऑप्टिक्स, तो आपको याद होना चाहिए कि आपके पास अगर एक बाइकॉन्वेक्स लेंस है, व्हाट डज बाइकॉन्वेक्स लेंस डू, हाँ, इट कॉन्वर्जेस, मतलब अगर लाइट फ्रॉम ऑब्जेक्ट इज कमिंग फ्रॉम इंफिनिटी तो पैरेलल रेज आएंगे, अगर ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे है तो ये क्या करेगा, ये इसको फोकस कर देगा, राइट, मतलब कॉन्वर्ज कर देगा। उल्टा सोचो, अब उल्टा सोचो कि अगर आपके पास एक पॉइंट सोर्स है जो इंफिनिटी पे नहीं है, स्मॉल डिस्टेंस पे है, स्मॉल डिस्टेंस पे अगर पॉइंट हो तो वो क्या जनरेट करता है, क्या जनरेट करता है, कौन सा वेव फ्रंट जनरेट करता है, स्फेरिकल। मुझे प्लेन वेव फ्रंट चाहिए तो प्लेन वेव फ्रंट कैसे मिलेगा, द पॉइंट सोर्स शुड बी एट इंफिनिटी, वेरी गुड, वेरी लार्ज डिस्टेंस। प्रैक्टिकली थिंक, और शायद आप लोगों ने डार्क रूम एक्सपेरिमेंट चालू भी कर दिए होंगे, अब इन योर फिजिक्स लैब यू हैव डार्क रूम एक्सपेरिमेंट्स, नहीं हुआ होगा तो आगे होगा, एनीवेज, तो रिमेंबर हम वी हैव टू डू सम एक्सपेरिमेंट्स इन विच वी रिक्वायर, हमें प्लेन वेव फ्रंट चाहिए होता है उस केस में। तो इज दिस पॉसिबल कि मैं सोर्स को चेन्नई में रख के आया और मैं कश्मीर में जाके एक्सपेरिमेंट कर रहा हूं, प्लेन वेव फ्रंट कब मिलेगा, व्हेन द सोर्स इज एट वेरी लार्ज डिस्टेंस, और प्रैक्टिकली तो कर ही नहीं सकते ऐसा फिर। तो व्हाट ऑप्शंस डू वी हैव, हमको कैसे भी करके प्लेन वेव फ्रंट बनाना है। प्लेन वेव फ्रंट में होता क्या है, सोर्स इतना दूर है कि सारे के सारे वेव जो आ रहे हैं दे आर पैरेलल टू ईच अदर, क्योंकि पैरेलल रेज ही तो प्लेन वेव फ्रंट बनाएंगे ना। सो व्हेन यू हैव रेज कमिंग फ्रॉम इंफिनिटी दे विल मेक अप अ पैरेलल, सॉरी, प्लेन वेव फ्रंट, राइट। अब बिकॉज ऑफ लिमिटेशन कि हम लोग सोर्स को इंफिनिटी पे नहीं रख सकते फॉर प्रैक्टिकल पर्पस, तो we will use the concept of optics. According to ray optics, if the object is at infinity, the rays are parallel. And the rays after refraction, they converge at a point. Converge hota hai. Object at infinity, image at focus. Ulta. Iska ulta bhi to true hai. If the object is kept at focus, then the image will be formed at infinity, which practically means ki ek diverging force ke rays ye convex lens kya karega, kya karega, usko parallel bana dega, right. To plane wave front kaise bana, by parallel rays. Spherical wave front kaise bana, by diverging rays. तो अगर आप डाइवर्जिंग रेज को पैरेलल कर दो तो इसका मतलब स्फेरिकल वेव फ्रंट को आपने प्लेन वेव फ्रंट में कन्वर्ट कर दिया, राइट, गुड। तो रिमेंबर, प्लेन वेव फ्रंट बनाने के लिए दो ऑप्शंस,
keep the source at infinity, or use a biconvex lens by keeping the source at focus, because point to source when kept at focus emits rays which are diverging. और ये जो biconvex lens है वो उसका काम ही है diverging rays को parallel करना. So when you have parallel rays you get plane wave front. Okay, concept easy है, the problem is with your basics. मैं वापस बता रहा हूँ, I'll go through scratch again. सबसे पहले wave front का concept क्या है, it is extremely simple. समझ लो कि what is a wave front. The idea here is wave front. अगर आपको समझना है तो आपको locus क्या है पता होना चाहिए. Locus मतलब nothing but set of points. I have many points, set of points. कोई भी point चलेगा क्या? नहीं. All these points should satisfy a given condition, a given geometrical condition. अब हमारे पास एक point source है. मैं point source से start कर रहा हूँ क्योंकि सबसे basic है point source, right? एक point source है. जैसे ही आपने इसको turn on किया, चालू किया, it starts emitting rays, waves in all possible direction. So it will emit waves in all possible direction. मैं सब डायरेक्शन में तो नहीं बता रहा हूं, बट आई एम शोइंग ओनली फोर वेव्स हियर. सो इट स्टार्ट्स इमिटिंग वेव्स इन ऑल पॉसिबल डायरेक्शन. अगर मैंने इसके सेम फेज के पॉइंट्स को कनेक्ट कर दिया, इफ आई कनेक्ट सेम फेज पॉइंट्स, देन आई गेट अ ज्योमेट्रिकल स्ट्रक्चर. इन दिस केस इट लुक्स लाइक अ स्फीयर. ये जो ज्योमेट्रिकल स्ट्रक्चर है, इट इज लोकस ऑफ ऑल द पॉइंट्स which are in the same phase, right? Sabka second crest maine connect kiya hai. So this structure will be called as wave front. Lekin iska shape kya hai? Spherical. Iske liye isko kya bolenge? Spherical wave front. Good? Good. Then, if I have a source like a tube light, ya phir slit. Slit is small window. In this case, the rays from this source, of course rays यहां पे भी जाएंगे, of course, लेकिन less intensity, कम waves वहां पे जाएंगे. तो maximum waves they are going here. और जब मैं draw कर रहा हूं तो आपको से दिखेगा कि सिर्फ दो ही directions में wave जा रहा है, but that is not the reality. The reality is कि ये cylindrical बनेगा. क्यों? Simple. ये सोर्स है, वेव कहाँ जाएगा? यहां पे, यहां पे, यहां पे आपके तरफ, मेरे तरफ, राइट? तो क्या बनेगा? सिलेंड्रिकल, राइट? तो व्हेन यू, इन दिस केस व्हेन यू कनेक्ट पॉइंट्स विच आर इन द सेम फेस, ये पॉइंट्स, हाँ ये भी ले सकते हो, डजंट मैटर, ये भी ले सकते हो, क्या फर्क पड़ता है, बस दे शुड बी इन द सेम फेस. तो क्या स्ट्रक्चर बना यहाँ पे? सिलेंडर. इसको क्या बोलोगे? सिलेंड्रिकल वेव फ्रंट. ये जो सेट ऑफ पॉइंट्स है, दिस इज कॉल्ड एज सिलेंड्रिकल वेव फ्रंट. ओके, देन यू नो व्हाट इज स्फेरिकल वेव फ्रंट, यू नो व्हाट इज सिलेंड्रिकल वेव फ्रंट. अब मुझे वेव फ्रंट प्लेन जैसा चाहिए. प्लेन जैसा मतलब, प्लेन जैसा मतलब इट शुड बी लाइक दिस प्लेन, 2D, राइट? तो प्लेन जैसा चाहिए तो क्या करेंगे, क्योंकि स्पीयर वॉज 3D, सिलेंडर वॉज 3D, हमको प्लेन, एक प्लेन पेपर जैसा वेव फ्रंट चाहिए, तो क्या करेंगे? तो हमको पता है कि एक स्पीयर का बहुत छोटा सा पार्ट, या फिर एक सिलेंडर का बहुत छोटा सा पार्ट, इफ आई टेक अ वेरी स्मॉल पार्ट हियर, इट विल बी लाइक अ प्लेन. तो वॉट यू वॉन्ट इज अ वेरी स्मॉल पार्ट ऑफ ईदर स्पीयर और सिलेंडर. That will be called as a plane. So how can you do it? Uska condition ye hai ki the source should be at a very large distance, infinite distance. Kyun? Kyunki agar source bahut dur hoga, to automatically aap tak jo wave front pahunchega, it will be a plane wave front. Kyun? Kyunki jab diverging rays, ek point source mein se jo rays nikalte hain, at infinite distance, they become parallel to each other. So the wave front that is reaching you will be called as plane wave front, right? So
If you want to have plane wavefront, basically there are three types of wavefront now. Spherical, which is produced by a point source. Cylindrical, which is produced by a tube light kind of source. You have a slit. Plane. Plane wavefront is produced only by keeping source at infinity or keep a point source at the focus of biconvex lens. क्योंकि बायकॉन्वेक्स लेंस डाइवर्जिंग रेज को पैरेलल बनाता है एंड पैरेलल रेज मेक अप प्लेन वेव फ्रंट. गुड, तो इतना अभी आपको समझा है, दैट इज माय एक्सपेक्टेशन. नाउ थोड़ा सा यहाँ पे हम लोग जगह कर लेते हैं एंड देन लेट्स पुट दिस पॉइंट बाय पॉइंट. ओके, तो अब ये सारा जो कुछ भी आपने सीखा है इसको अगर आपको एक्सप्लेन करना है तो हाउ विल यू डू दिस, बिकॉज अल्टीमेटली द होल पॉइंट इज दैट यू विल हैव टू एक्सप्लेन. तो वी विल स्टार्ट विद फर्स्ट राइटिंग डाउन द डेफिनेशन ऑफ अ वेव फ्रंट. सिंपल है, द लोकस ऑफ ऑल द पॉइंट्स, द लोकस ऑफ ऑल द पॉइंट्स ऑन द वेव्स which are in same phase, which are in same phase is called as wave front, is known as wave front, wave ka front. Practically it means wave ka front. Okay, abhi aage hum detail mein dekhenge why it is called as wave front. Of course ek source hai, पॉइंट सोर्स, आप यहां पे खड़े हो, व्हाट डू सी, वेव का फ्रंट, दैट इज कॉल्ड एज वेव फ्रंट. गुड, देन यू हैव टू एक्सप्लेन, आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा स्फेरिकल वेव फ्रंट क्या, सिलेंड्रिकल वेव फ्रंट क्या, प्लेन वेव फ्रंट क्या. तो व्हाट विल डू, विल स्टार्ट विद स्फेरिकल वेव फ्रंट. सो लेट अस ट्राई टू एक्सप्लेन स्फेरिकल वेव फ्रंट. तो स्फेरिकल वेव फ्रंट के लिए व्हाट डिड वी टेक इज पॉइंट सोर्स. सो कंसीडर पॉइंट सोर्स एस, इस सोर्स को नाम दे देते हैं एस. ओके, कंसीडर द पॉइंट सोर्स एस इमिटिंग वेव्स इन all possible directions. Then, इसने जो waves emit किए, these waves will travel through air. Assuming कि इसका surrounding medium क्या है, air. What is speed of light in air? C. That is 310^8 meter per second. So, if the speed of light in air, if the speed of light in air is c, then in time t the waves will cover a distance of kitna distance cover karenge c into t. आपका अगर वेलोसिटी v है तो t टाइम में आप कितना डिस्टेंस कवर करोगे, v into t. स्पीड into टाइम इज डिस्टेंस. सो इफ द स्पीड ऑफ लाइट इन एयर इज c, देन इन टाइम t द वेव्स विल कवर अ डिस्टेंस ऑफ ct. तो ये जो वेव है, हर एक वेव ने t टाइम में कितना डिस्टेंस कवर किया, ct, राइट. एंड आफ्टर कवरिंग दिस डिस्टेंस ये सारे के सारे वेव्स कहां पे पहुंच गए, दे रीच सरफेस ऑफ अ स्फीयर. सो यू कैन से इफ द स्पीड ऑफ लाइट इन एयर इज सी, देन इन टाइम टी द वेव्स विल कवर अ डिस्टेंस ऑफ सी टी एंड रीच द सरफेस ऑफ अ स्फीयर, सरफेस ऑफ अ स्फीयर. ये जो स्पीयर बना, इस स्पीयर को आप बोलते हो स्फेरिकल वेव फ्रंट या फिर स्फेरिकल वेव सरफेस. सो
First of all the waves, let me check, last में क्या बोला था, of a sphere, okay, all the waves reaching this sphere are in same phase. ये same phase में क्यों है, क्योंकि ये सारे के सारे सेम सोर्स से आ रहे हैं, और जब आप एक पॉइंट सोर्स का बटन चालू करते हो तो ऐसा होता है क्योंकि पहले वो एक डायरेक्शन में जाएगा, फिर बोलेगा रुको अब मैं दूसरे डायरेक्शन में वेव इमिट करूंगा, ऐसा तो होता नहीं. व्हेन यू स्विच ऑन अ सोर्स इट स्टार्ट्स इमिटिंग वेव इन ऑल द डायरेक्शन एट द सेम टाइम. तो दैट इज वाई ये जितने भी वेव्स स्पीयर पे पहुंचे ये सारे के सारे इन phase है, they have same phase. Why? Because as soon as you switch on the source, instantly, सारे के सारे direction में same time पे wave emit होगा. Good. So all the waves reaching this sphere are in same phase, and hence they form a locus. Then this locus is called as spherical wave front or spherical wave surface. Simple, right? Now if you have extended source like tube light or a slit, if the source is in the form of tube light or slit, then the wavefront so obtained is a cylinder, and hence it is called as cylindrical wave front. आगे प्लेन वेव फ्रंट का कंडीशन क्या था, इफ द सोर्स हैपेंस टू बी एट वेरी लार्ज डिस्टेंस देन only a very small part of the wavefront reaches, that is nothing but plane, and hence it is called as plane wavefront. So if the source is at very large distance, then a very small part of the wavefront reaches us, which is a plane, not a straight line but a plane, and hence it is known as plane wavefront को ऑप्टेन करने का और एक तरीका है. प्लेन वेवफ्रंट कैन ऑल्सो बी ऑप्टेन बाई कीपिंग अ पॉइंट सोर्स एट द फोकस ऑफ अ कॉन्वेक्स लेंस, बिकॉज कॉन्वेक्स लेंस बेसिकली कॉन्वर्ज, राइट? सो इफ अ पॉइंट सोर्स is kept at focus of a convex lens, of course by convex lens, then the emerging wavefront, emerging मतलब जो lens से pass होके निकलेगा, then the emerging wavefront so obtained is
a plane wave front. इतना डिटेल हम लोग क्यों देख रहे हैं? क्योंकि डिफ्रैक्शन में ये बहुत काम में आएगा. डिफ्रैक्शन समझना है तो ये पता होना चाहिए, अदरवाइज गए. नाउ ये जो भी टाइप के वेव फ्रंट हमने लिए, चाहे वो स्फेरिकल वेव फ्रंट हो, चाहे वो सिलेंड्रिकल वेव फ्रंट हो, चाहे वो प्लेन वेव फ्रंट हो, और प्लेन वेव फ्रंट को मैं दिखाने के लिए इतना बड़ा डायग्राम ड्रॉ नहीं करने वाला हूँ. रिमेम्बर इट वॉज जस्ट फॉर यू टू अंडरस्टैंड, बट इन रियलिटी अगर आपको प्लेन वेव फ्रंट बताना है तो प्लेन वेव फ्रंट बताने के लिए सिर्फ एक प्लेन की जरूरत होती है. दैट्स इट. यू जस्ट नीड टू ड्रॉ अ प्लेन एंड दैट इज प्लेन वेव फ्रंट. This is plane wave front. Just draw a plane. That's it. So this is a plane wave front. Okay. So this is figure C, which is plane wave front. अब चाहे वो wave front plane हो, चाहे वो wave front cylindrical हो, A spherical B. If you draw a normal, अगर आपने wave front को नॉर्मल ड्रॉ किया इन द डायरेक्शन ऑफ प्रोपोगेशन, क्योंकि नॉर्मल तो मैं अंदर भी ड्रॉ कर सकता हूं, मैं बाहर की तरफ भी ड्रॉ कर सकता हूं. सो इफ यू ड्रॉ अ नॉर्मल टू द वेव फ्रंट इन द डायरेक्शन ऑफ प्रोपोगेशन, प्रोपोगेशन ऑफ कोर्स बाहर की तरफ है. ऐसा होता है क्या कि वेव सारे के सारे सोर्स में जा रहे हैं? ऐसा होता है नहीं. ओके गुड. सो इफ यू ड्रॉ अ नॉर्मल to the wave front in the direction of propagation of wave, it is called as wave normal. तो इसको आप बोलोगे wave normal. तो wave normal normally gives you, usually gives you direction of propagation. तो ये हो गया wave normal. यहाँ पे भी मैंने normal draw कर दिया, तो ये बन गया wave normal. This is also wave normal. So a perpendicular drawn to the surface of wave front in the direction of propagation gives you wave normal. तो यह आ गया आपका wave normal. And wave normal is used to indicate direction of propagation. So, let us define what is wave normal. Wave normal. A perpendicular drawn. Perpendicular drawn. The surface of wave front in the direction of propagation is known as wave normal. गुड. तो अगला टॉपिक समझने के लिए आपको कम से कम इतना पता होना चाहिए. यू शुड नो व्हाट इज वेव फ्रंट, यू शुड नो व्हाट आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ वेव फ्रंट, यू शुड नो व्हाट इज अ वेव नॉर्मल. सो इफ यू नो दिस मच देन यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड व्हाट इज ह्यूजेंस प्रिंसिपल. आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट ह्यूजेंस वेव थ्योरी. ह्यूजेंस वेव थ्योरी ये ऐसा थ्योरी था जो वेव नेचर को एक्सप्लेन करता है बेस्ड ऑन लॉन्गिट्यूडनल वेव्स. ये ह्यूजेंस प्रिंसिपल है. दिस इज डिफरेंट देन ह्यूजेंस थ्योरी. दिस इज ह्यूजेंस प्रिंसिपल. ह्यूजेंस प्रिंसिपल बेसिकली ट्राइज टू एक्सप्लेन प्रोपोगेशन ऑफ वेव. तो ऑब्वियसली जब हम आज बात करते हैं तो बहुत नॉर्मल लगता है कि एक पॉइंट सोर्स है, हमने बटन चालू कर दिया एंड द वेव्स आर गोइंग फॉरवर्ड. We are propagating in this direction. Q in this direction. Why should be they going forward? अंदर क्यों नहीं आ रहे? आपने ट्यूबलाइट चालू कर दिया and then you see waves are going in this direction. So they are propagating here. Q. Why not they are going like this? Why not they are going like this? वो अंदर क्यों नहीं जा रहे? Why they are not going at some random direction? So you need to explain wave propagation. Why should wave go in a particular direction, which is direction of wave normal? So, Huygens principle basically explains propagation of wave. So, पता होना चाहिए
it is based on three rules. So to explain, propagation of wave, Huygens gave certain rules. Rule number one ये है, आज मैं सिर्फ इंट्रोड्यूस कर दूंगा, वेव फ्रंट कोई भी हो, चाहे वो स्फेरिकल वेव फ्रंट हो, एंड बाय द वे स्फेरिकल वेव फ्रंट मतलब स्फीयर, मैं स्फीयर का छोटा सा पार्ट लेने वाला हूं, विच इज नथिंग बट अ कर्व सरफेस, यू कैन नॉट से इट इज आर्क, आर्क ये सिर्फ एक लाइन को आपने कर्व किया, और ये जो मैं ले रहा हूं ये कर्व सरफेस है, कर्व लाइन नहीं है, राइट? सो पॉइंट नंबर वन, रूल नंबर वन, ये एक स्फेरिकल वेव फ्रंट का छोटा सा सेक्शन है, इस सेक्शन पे मतलब इस स्फेरिकल वेव फ्रंट पे कोई भी पॉइंट हो, ऑल द पॉइंट्स ऑन दिस वेव फ्रंट एक्ट्स एज सेकेंडरी सोर्सेस ऑफ लाइट, स्फेरिकल या फिर सिलेंड्रिकल या फिर प्लेन वेव फ्रंट पे जितने भी पॉइंट्स होंगे, ऑल दिस पॉइंट्स विल एक्ट एज सेकेंडरी सोर्सेस ऑफ लाइट। सेकेंडरी सोर्स ऑफ लाइट क्या करेगा? सोर्स इमिट, लाइट को इमिट करेगा। सो ऑल दिस पॉइंट्स विल एक्ट एज सेकेंडरी सोर्स ऑफ लाइट, गिविंग आउट सेकेंडरी वेव्स, क्योंकि प्राइमरी सोर्स तो यहां पे था ना, ये प्राइमरी है, ये सेकेंडरी है, तो ये जो सेकेंडरी वेव्स है इसको हम वेवलेट्स बोलते हैं, सो दिस आर कॉल्ड एज वेवलेट्स। रूल नंबर वन, ऑल द पॉइंट्स ऑन अ वेव फ्रंट विल एक्ट एज सेकेंडरी सोर्सेस, दीज सेकेंडरी सोर्सेस इमिट देयर ओन वेव्स, उसका भी वेव फ्रंट होगा, लेकिन हमने वेव फ्रंट ऑलरेडी एक बार यूज कर लिया है, नाम तो नया नाम देना पड़ेगा, तो ऑल दिस सेकेंडरी सोर्सेस इमिट वेवलेट्स, है तो वो भी वेव फ्रंट, लेकिन कंफ्यूजन नहीं क्रिएट हो इसके लिए हम उसको वेवलेट बोलते हैं, राइट? रूल नंबर थ्री, अब प्रॉब्लम ये है, यू सी द आइडिया इज, अगर आपके पास एक पॉइंट सोर्स है, पॉइंट सोर्स से रेज कहां जाएंगे? इन ऑल पॉसिबल डायरेक्शन, इन फॉरवर्ड डायरेक्शन, मतलब यहां पे जाएगा, फिर ऐसा होगा कि यहां पे आके रुक गया, ऐसा होता है क्या? फिर तो ऐसा अगर होने लगा तो सन का लाइट यहां तक पहुंचेगा ही नहीं, नहीं रेज बोलेंगे नहीं मैं ऐसे नहीं जाऊंगा, आई एम टायर्ड, ऐसा होता है? नो, तो लाइट इज कंटिन्यूअसली गोइंग इन फॉरवर्ड डायरेक्शन, इसका मतलब हर बार नया नया वेव फ्रंट बनते जा रहा है, ये अंदर का एक वेव फ्रंट है, फिर एक वेव फ्रंट है, फिर और एक वेव फ्रंट है, राइट? इसका मतलब अगर मैं वेव फ्रंट का छोटा सा पार्ट भी ले रहा हूं, तो ये छोटा सा पार्ट क्या हो रहा है, ये जा रहा है फॉरवर्ड डायरेक्शन में। एक्सप्लेन करो, कैसे एक्सप्लेन करोगे? आपने बोला कि ये छोटा वेव फ्रंट आपने लिया, सेक्शन ऑफ वेव फ्रंट, इस पे हर एक पॉइंट इज एक्टिंग एज सोर्स ऑफ लाइट, सेकेंडरी सोर्स ऑफ लाइट, इट इज इमिटिंग सेकेंडरी वेवलेट्स। हाउ डू यू एक्सप्लेन, यहां से यहां तक कैसे पहुंचा? फिर आप बोलते हो द न्यू पोजिशन ऑफ वेव फ्रंट इज गिवन बाय ड्रॉइंग टैंजेंट टू द सेकेंडरी वेवलेट्स। टैंजेंट, व्हाट इज टैंजेंट? लाइन विच टचेस अ सरफेस ओनली एट वन पॉइंट। तो आप जब टेंजेंट ड्रॉ करोगे, तो टेंजेंट ड्रॉन टू सेकेंडरी वेवलेट्स इन फॉरवर्ड डायरेक्शन विल गिव यू पोजिशन, न्यू पोजिशन ऑफ वेव फ्रंट, राइट? बैकवर्ड डायरेक्शन में नहीं। फिर आप रूल नंबर थ्री, यू विल से द वेवलेट्स इन बैकवर्ड डायरेक्शन डज नॉट एग्जिस्ट, राइट? तो रफली टुमारो आई विल रिपीट, सिर्फ थोड़ा सा आपको इमेजिनेशन बढ़ाना पड़ेगा। आपके पास एक सोर्स है, सोर्स से वेव्स दे आर गोइंग इन ऑल पॉसिबल डायरेक्शन, मतलब डाइवर्जिंग है, मतलब आपके पास एक स्फेरिकल वेव फ्रंट बना, वो एक जगह पे रुक नहीं गया, वो आगे जा रहा है, इट इज गोइंग अहेड, दैट इज व्हाई लाइट इज मूविंग अहेड, प्रोग्रेसिव वेव, राइट? यू हैव टू एक्सप्लेन बेस्ड ऑन थियरी,
कि व्हाई लाइट इज प्रोग्रेसिंग, फिर आप बोलोगे वी ऑलरेडी नो व्हाट इज वेव फ्रंट, तो वेव फ्रंट का हर एक पॉइंट विल एक्ट एज सेकेंडरी सोर्स, रूल नंबर वन, ये सारे के सारे सेकेंडरी सोर्स विल इमिट देयर ओन वेवलेट्स विच आर इफेक्टिव ओनली इन फॉरवर्ड डायरेक्शन, रूल नंबर टू. नाउ इफ यू ड्रॉ एनवलप और टेंजेंट, क्योंकि एनवलप ही है, व्हाट इज एनवलप, उसके अंदर कुछ डालते हो ना, एनक्लोज करते हो, तो बाहर के वेव फ्रंट ने अंदर को एनक्लोज किया, इसके लिए उसको एनवलप भी बोल सकते हो. सो द एनवलप और टेंजेंट ड्रॉन टू ऑल द सेकेंडरी वेवलेट्स गिव यू द न्यू पोजिशन ऑफ वेव फ्रंट. तो अब ये होगा कि ये जो नया वेव फ्रंट बना है, नया वेव फ्रंट का हर एक पॉइंट विल अगेन बिहेव एज सेकेंडरी सोर्स. फिर ये क्या करेगा, ये भी खुद के वेव्स इमिट करेगा, सेकेंडरी वेवलेट्स. सो ये जो न्यू वेव फ्रंट बना, ये न्यू वेव फ्रंट का हर एक पॉइंट विल बिहेव एज अ सेकेंडरी सोर्स गिविंग आउट सेकेंडरी वेवलेट्स. एंड देन वापिस से वही फिर से इसको टेंजेंट ड्रॉ करो. दिस इज हाउ वेव इज प्रोग्रेसिंग. फिर वेव फ्रंट का नया पोजिशन, वापिस से हर एक पॉइंट हियर इज एक्टिंग एज सेकेंडरी सोर्स, फिर वापिस उसका सेकेंडरी वेवलेट एंड उस पर वापिस से एक बार एनवलप. सो दिस इज हाउ वेव इज प्रोग्रेसिंग. सो दैट्स इट फॉर टुडे. वी विल सी दिस इन डिटेल अगेन इन द नेक्स्ट सेशन.